اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام کریم واش میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں. جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف فارن فنڈنگ کیس شامل ہے. یہ کیس کس سٹیج پہ پہنچا ہے؟ کل سے باقاعدہ ہیئرنگ کا آغاز ہو رہا ہے. اس ہیئرنگ کے اندر کیا متوقع ہو سکتا ہے؟ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے سندھ کی مٹھی کے اندر. تین بچے آج بھی غذائی قلت کی وجہ سے جاں بحق ہو گئے، جبکہ اس ماہ جاں بحق ہونے والے بچوں کی تعداد 30 ہو گئی ہے، اور یہ اس سال کی اگر ہم اعداد و شمار اکٹھے کریں تو یہ تعداد سینکڑوں کے اندر ہے. پھر حراستی مراکز کیس کا ذکر کریں گے، اور پھر آصف علی زرداری کیس کی بھی بات کریں گے، جبکہ فردوس عاشق اوان اور غلام سرور اوان نے کیا معافی مانگی، کس طرح سپریم کورٹ کے روبرو پیش ہوئے، یہ بھی آپ کو بتائیں گے. آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلس کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا. عباس چدھڑ ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر قانون، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے. بات کریں گے فارن فنڈنگ کیس کی. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اگرچہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ کوئی بہت زیادہ اہم کیس نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود حکومتی ایوانوں کے اندر کھلبلی مچی ہوئی نظر آتی ہے. وزیر اعظم اپنے تمام تر ترجمانوں کا اجلاس بلاتے ہیں، اجلاس کے اندر انہیں بریفنگ دی جاتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ ان کا نقطۂ نظر کیا ہوگا. دوسری جانب اپوزیشن کی تمام تر جماعتیں فارن فنڈنگ کیس کو لے کے بہت زیادہ پر امید نظر آتی ہیں. کل سے اس کیس کی باقاعدہ سماعت شروع ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت اس کیس کے محرک اور پٹیشنر اکبر ایس بابر موجود ہیں. ان سے جان لیتے ہیں کہ اس کیس سے ان کی کیا توقعات وابستہ ہیں اور وہ اس کیس میں سے نکالنا کیا چاہ رہے ہیں. اکبر ایس بابر، ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو ویری مچ بابر صاحب. کل سے باقاعدہ سماعت شروع ہو رہی ہے، کیا امیدیں ہیں، کیا ہوپ ہے، کیا آپ اس قوم کو ریزلٹ دینا چاہ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، پانچ سال سے صبر کیا ہے، صبر کا امتحان تھا. میں تو صرف انصاف ہی مانگوں گا کہ جو ثبوت اور جن کی بنیادوں پہ ہم نے جو کیس پانچ سال لڑا ہے، اس میں نہ صرف الیکشن کمیشن بلکہ سکروٹنی کمیٹی، سات ریٹ پٹیشنز، تو ہر طرف ان کا مقابلہ کیا ہے، ہر طرح سے انہوں نے کوشش کی ہے بھاگنے کی، اور اس کے باوجود ہم تو صرف یہ کہیں گے کہ پانچ سال ہو گئے ہیں اور اب یہ کیس جو ہے اپنے منطقی انجام تک پہنچے اور اس کا فیصلہ آئے. اگر ہمارے حق میں آتا ہے تو یہ کیس تاریخی کیس ہوگا. میرے خیال میں اس قوم کے لیے نجات دہندہ کا کردار بھی ادا کر سکتا ہے، اور اگر ہمارے حق میں نہیں آتا تو ہم جو قانونی راستہ ہے وہ اپنائیں گے. اس سے زیادہ میں یہ ہرگز نہیں کروں گا کہ اگر ہمارے خلاف آتا ہے تو ہم ادارے پہ کسی قسم کا الزامات لگائیں، جیسا کہ ایک بڑی خوفناک روش ہے. میں نے 14 نومبر 2014 کو یہ کیس کیا، 15 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کی جو پی ٹی آئی کی پریس ریلیز تھی، انتہائی خوفناک مجھ پہ کیچڑ اور میری ذات پہ حملے کیے گئے. اس کے بعد جب الیکشن کمیشن میں گیا اور جب یہ کیس چلا، تو الیکشن کمیشن کے جب آرڈر پی ٹی آئی کے خلاف آئے تو پی ٹی آئی، الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ سنگین الزامات لگائے گئے. عمران خان نے خود اپنے دستخطوں سے ایک لیٹر لکھا جس پہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ انتہائی سلیزی لینگویج استعمال کی ہے. پھر کنٹیمپٹ پروسیڈنگ ہوئی، پھر اس کے بعد انہوں نے معافی مانگا، پھر اس کے بعد جو سکروٹنی کمیٹی بنی، اب سکروٹنی کمیٹی پہ انہوں نے الزامات لگائے، یہاں تک کہ ایک آڈیٹر ہیں ان پہ جب یہ کمیٹی بنی مارچ 2018 میں، تو ان پہ الزامات لگائے. اور اب جو تازہ ترین ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری قوم کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے اور اداروں کو اس کو نوٹس لینا چاہیے کہ جو میڈیا میں جو رپورٹ ہوا ہے، ایک بڑے مستند اخبار کی لیڈ سٹوری ہے کہ کل کے پی ٹی آئی اجلاس میں چیف الیکشن کمشنر کی ذات کے حوالے سے سوالیہ نشان اٹھائے گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک آئینی ادارے پہ، اگر تو یہ رپورٹ صحیح ہے تو یہ ایک آئینی ادارے پہ حملے کے مترادف ہے. ہم نے پاکستان کو بچانا ہے کہ جہاں پہ اگر جو شخص جو کہتا ہے کہ مدینے کی ریاست میں بنا رہا ہوں، مجھے یہ بتائیے کہ یہ کون سی مدینے کی ریاست ہے جہاں پہ، جس کی مثالیں دیتے تھے کہ بھئی ایک عام شخص بھی خلیفہ وقت سے سوال کر سکتا تھا. میں نے سوال کیا، مجھ پہ کیچڑ اچھالا گیا، الیکشن کمیشن نے سوال کیا، اس پہ کیچڑ اچھالا گیا، سکروٹنی کمیٹی نے سوال کیا، اس پہ کیچڑ اچھالا گیا. یہاں تک کہ 10 اکتوبر 2019 کو جب 4 اپلیکیشن پی ٹی آئی کی مسترد ہوئی، اس میں الیکشن کمیشن نے فیصلہ لکھا ہے کہ ہسٹوریکل ابیوز آف لا، یعنی تاریخی تاخیری حربے استعمال کیے گئے ہیں کہ قانون اور انصاف کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی گئی ہیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ اس وقت ایک جو خلیفہ وقت یعنی وزیر اعظم پاکستان جو مدینہ ریاست کی مثالیں دیتا ہے، اس پہ اتنا سنگین فیصلہ آ چکا ہے اور وہ ٹس سے مس نہیں ہوتے، اور اس کے باوجود وہ اس قاضی کو اس وقت
चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक काजी के रूप में है, वो काजी जो खलीफा वक्त यानी इमरान खान का एक मुकदमा उनके सामने है जिसपे 5 साल से वो देख रहे हैं और अब फैसले का वक्त आ गया है, वो उसकी जात पे जो मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक जो जमानत, ये कैसे हम सब बर्दाश्त कर सकते हैं इसका? बाबर साहब, आपकी तमाम तर बातें जो है वो लोगों के सामने आ चुकी हैं, मीडिया में भी आ चुकी हैं, कल से चुके केस का दोबारा आगाज हो रहा है और बाकायदा इसकी समाअत होगी, तो मैं ये चाहूंगा कि कुछ हमें आप अपने केस का थोड़ा सा ब्रीफ बता दें, कितने अकाउंट्स आपने डिग आउट किए हैं, उन अकाउंट्स की ट्रांजैक्शन के क्या इल्जाम हैं आपके नजदीक, आप क्या समझते हैं कि वो कानूनी क्यों नहीं है? देखिए, हमने तो जो इल्जाम लगाए थे सबूत समेत, वो उसमें अमेरिका में 2 कंपनियां रजिस्टर की गई, उन अमेरिकी कंपनियों के जरिए फंडिंग की गई, फंडिंग मजीद अमेरिकी कंपनियों ने उस कंपनी पे फंडिंग की और फिर वो पैसा यहाँ लाया गया और जाहिर नहीं किया गया। बरतानिया में 2 लॉयड्स बैंक अकाउंट है जिसके जरिए मिलियंस ऑफ पाउंड एंड डॉलर जो है वो वहां पे जमा किए गए अननोन सोर्सेज से, उसकी कोई तफसीलात नहीं है, उस अकाउंट्स को छुपाया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से। फिर उसके अलावा मिडल ईस्ट से करोड़ों अरबों रुपए की हुंडी के जरिए फंडिंग हुई, उसके हमने तमाम सबूत दिए हैं, और उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया, तो एक बहुत। फिर उसके बाद जब ये केस चला तो ये मामला जब तहकीकाती अमल में गुजरे और इन्होंने तावन नहीं किया, आप इससे अंदाजा लगाएं कि 70 के करीब इलेक्शन कमीशन की पेशियां हो चुकी हैं, 21 के करीब इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर हैं कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करें, 42 के करीब स्क्रूटनी कमेटी की मीटिंग हो चुकी है, वो स्क्रूटनी कमेटी है जिसको सिर्फ पहले 1 महीने का टाइम फ्रेम था कि वो अपनी तहकीकात मुकम्मल करे, फिर 2 महीने एक्सटेंड किए गए, फिर उसके बाद इनडेफिनेटली एक्सटेंड, और उसकी वजह सिर्फ एक ही है, वो तहरीरी तौर पर कमेटी के ऑर्डर में भी मौजूद है और इलेक्शन कमीशन ने भी ऑर्डर किया है कि भाई ये तारीखी ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं और रुकावट बन रहे हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ा, क्या अब फाइनली पाकिस्तान तहरीके इंसाफ उस कमेटी के रूबरू पेश हो गई थी, उसने अपनी क्लैरिफिकेशन अपनी सफाई पेश कर दी है? देखिए, 23 अक्टूबर को पीटीआई ने इसका वॉकआउट किया और कमेटी से वॉकआउट किया, उसके बाद जब अगली पेश हुई 29 अक्टूबर को, आप अंदाजा लगाइए कि इलेक्शन कमीशन है, हमारा तो अगर गिला है तो गिला ये बनता है कि जब इलेक्शन कमीशन खुद तस्लीम करता है कि तारीखी ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए गए, तो एक मुल्जिम को इजाजत क्यों दी गई? यानी आप ये अंदाजा लगाइए कि 23 अक्टूबर को ये वॉकआउट करते हैं, 29 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन को नोटिस देते हैं कि आप ये बताइए कि आपको ये वॉकआउट और बायकॉट हतमी है या वक्ती तौर एक इजलास के लिए। उसके बाद 12 नवंबर की तारीख दी जाती है, 12 नवंबर को फिर आते हैं बगैर वकीलों के और कहते हैं हमने हाईकोर्ट में ताजा तरीन रिट की हुई है, जब तक उसका फैसला नहीं होता जब तक हम इस कमेटी में जो कार्रवाई है इसको मौखर की जाए, फिर कमेटी को मौखर किया और हाईकोर्ट में जब जाते हैं ये जो ताजा तरीन 7वीं रिट पिटीशन है वहां पे फिर किसी वजह से उनके वकील पेश नहीं होते, वो फिर 16 दिसंबर। तो ये तो एक यानी लिटरली जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने फैसला दिया कि इसमें कोई शक नहीं है कि ये तारीखी ताखीरी हरबे हैं। अकबर बाबर साहब, कुछ मीडिया के अंदर ऐसी खबरें आ रही हैं, ऑपोजिशन के मुंह से ये बयानात सामने आ रहे हैं कि भारत से और इसराइल से भी फंडिंग के मामलात हैं, क्या आपकी पिटीशन के अंदर या आपने कोई ऐसे सबूत पेश किए हैं कि भारत या इसराइल से फंडिंग की गई है? देखिए, मैं तफसील में ज्यादा इसलिए नहीं जाता कि मैंने तमाम सबूत दे दिए हैं, जहां तक मुल्कों का ताल्लुक है, स्टेट का ताल्लुक है, तो स्टेट की तरफ से जो फंडिंग है उसके बारे में तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये जरूर कह सकता हूं कि उस नजाद के जो शहरियत के लोग हैं उनके हवाले से कुछ ऐसे सबूत हैं मौजूद जिसकी फंडिंग की गई है और काफी बड़े पैमाने पे, ये पूरा रिकॉर्ड जो है इलेक्शन कमीशन के सामने है। तो ये अब इसकी, और ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि इसमें एक ये कौमी सलामती का मामला आता है। देखिए, एक सियासी पार्टी जो बरसर इक्तदार है इस वक्त, उसको तो कहना चाहिए कि हम पे इतना बड़ा इल्जाम है मनी लॉन्ड्रिंग का, गैर कानूनी फंडिंग का, फॉरेन फंडिंग का, हुंडी के जरिए, उनको तो ये कहना चाहिए अदालत को कि जी आप जल्द अज जल्द इसे फैसला सुनाएं। वो ये कैसे कह सकते हैं कि 5 साल बाद भी वो कहते हैं कि जी इलेक्शन कमीशन को जल्दी किया है, यानी वो चाहते हैं कि मजीद ताखीर हो, वो चाहते हैं मजीद इंसाफ के अमल में रुकावटें बने, वो चाहते हैं मजीद 5 साल इसमें लगे। तो ये तो एक, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख में आज तक ऐसा इंसाफ के साथ खिलवाड़ नहीं किया होगा जिस तरह इन्होंने किया है।
اور پھر اس کے بعد اب اقتدار میں ہیں ان کو تو کہنا چاہیے کہ جی فوراً فیصلہ سنائیں تاکہ ہم ان الزامات سے بری ہوں اور عوام کے سامنے سرخرو ہوں جبکہ وہ چھپ رہے ہیں. اکبر ایز بابر صاحب, فرض کر لیجئے کہ اگر الیکشن کمیشن کی ریٹائرمنٹ سے پہلے اس کیس کا فیصلہ نہیں آتا تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دوبارہ سے کیس سٹارٹ ہوگا اور آپ دوبارہ سے اس ساری سٹرگل کے اندر لگیں گے, یا پھر کوئی اور ریمیڈی, کوئی اور عدالت, کسی اور قاضی کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے آپ؟ ہم نے اس کے لیے تیاری کی ہوئی ہے. پہلے تو یہ کہ ہمیں پوری امید ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سردار رضا جو بہت ہی قابل عزت ایک جج رہے ہیں, جج ہیں الیکشن کمیشن میں, اور جس انداز میں انہوں نے اس کیس کو دیکھا ہے وہ ہر باریکی سے جانتے ہیں. تو ہماری ان سے یہ ریکویسٹ ہے, بڑی ہمبل ریکویسٹ ہے, کہ یہ پاکستانی قوم کے لیے یہ ایک اہم کیس ہے اور اس کا جا ریٹائرمنٹ سے پہلے فیصلہ دے دے. اگر فرض کیا کوئی ایسی معاملہ ہوتا ہے کہ وہ شاید نہیں دے سکتے یا فیصلہ اس سے آگے چلا جاتا ہے, اس کے لیے ہم نے قانونی ایک تیاری کی ہوئی, اس کے لیے پوری ایک قانونی راستہ ہمیں انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے. وہ راستہ آپ ذرا, ابھی تو ہمیں پوری امید ہے کہ انشاءاللہ یہ اس کیس کا ریٹائرمنٹ سے پہلے فیصلہ آ جائے گا. اکبر ایز بابر صاحب, آخری سوال آپ سے کرنا یہ چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف سے یہ تمام تر پروسیڈنگ ان کیمرہ کرنے کی بھی استدعا کی گئی, آپ کے نزدیک کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ یہ سوال ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف سے بنتا ہے, ہم ان سے بھی پوچھیں گے, لیکن آپ کے نزدیک کیا وجوہات ہیں, کیوں ان کیمرہ پروسیڈنگ کی درخواست کی گئی؟ کیونکہ ان کا جو بھرم ہے, یہ جو اپنی ساکھ بنا کے پھرتے ہیں کہ یہ بڑے پاک ہیں, صاف ہیں, ٹرانسپیرنٹ ہیں, اور کسی قسم کی کوئی غیر قانونی وہاں فنڈنگ نہیں ہوئی, کوئی کرپشن نہیں ہوئی, کوئی ہنڈی کے ذریعے پیسہ نہیں آیا, کوئی بے قاعدگی نہیں ہوئی, وہ سارا کا سارا بھرم جو ہے دھڑام سے گر جاتا ہے اگر یہ تمام معاملات عوام کے سامنے آ جائے. بہت بہت شکریہ اکبر ایش بابر, آپ پٹیشنر ہیں فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے, پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کیس دائر کر رکھا ہے. تحریک انصاف کا کہنا یہ ہے کہ اکبر ایش بابر کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں رہا, جبکہ اکبر ایش بابر کا جو لوکو سٹینڈ آیا ہے, جو انہوں نے بریٹ دائر کرنے کا جواز پیدا کیا ہے, اس کے اندر انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ تاحال پاکستان تحریک انصاف کے مؤثر رکن ہیں. ہمارے ساتھ عباس چدھڑ موجود ہیں. عباس صاحب, یہ فورن فنڈنگ کیس ہے کیا, کیا سمجھتے ہیں آپ, فورن فنڈنگ اگر ثابت ہو جاتی ہے تو کیا نتائج ہو سکتے ہیں اور پروسیس کیا ہوگا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رائے صاحب, جہاں تک بات ہے یہ فورن فنڈنگ, ان فیکٹ یہ فورن ایڈڈ پولیٹیکل پارٹیز کے نام سے ایک سیکشن ہے جو کہ یہ ڈیفائن کرتا ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کسی بھی فورن کنٹری سے یا کسی فورن ایسوسیشن سے یا کسی فورن ایسے ادارے سے جو کمپنی ہو یا کوئی ایسے ہو, ان سے آپ جو ہے نا پولیٹیکل پارٹی, پاکستانی پولیٹیکل پارٹی ہونے کے ناطے آپ ان سے اپنی فنڈ ریزنگ نہیں کر سکتے. اور اگر یہ قانون ہے, یہ قانون ہے, یعنی کہ آپ جا کے, یہ نہیں ہے کہ آپ کسی بھی باہر انٹرنیشنل چلے جائیں اور وہاں سے آپ فرض کو لیٹ سی آپ انڈیا چلے جاتے ہیں تو وہاں سے فورن فنڈ لیتے ہیں اور وہ لا کے آپ پولیٹیکل پروسیس میں لگاتے ہیں یہاں پہ, تو یہ پروہیبیشن ہے, یہ ابتدائی ہے. اگر یہاں پر چونکہ آپ نے الیبوریٹ کرنا ہے سارا, تو ساتھ ساتھ ہم کلیئر کرتے جائیں, اگر وہ کمپنی پاکستانی کی ملکیت ہے تو کیا پھر یہ فنڈ ریزنگ جو ہے وہ جائز ہو جائے گی, جسٹیفائیڈ ہوگی قانون کی نظر نہیں؟ کمپنی سے تو کمپنی کے اوپر قدغن ہے, یعنی کہ آپ اچھا, حتیٰ کہ اگر کسی پاکستانی کی کمپنی بھی ہے تو اس سے بھی آپ نہیں لے سکتے؟ آپ انڈیویجول سے لے سکتے ہیں, پرسنل کیپیسٹی میں اپنے ممبر سے آپ کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں, اور وہ کنٹریبیوشن بھی آپ وہی اسی سے کر سکتے ہیں جو کہ سٹیزن آف پاکستان میں ووٹر ہے اور آپ کی پارٹی کا ممبر ہے. اب اسی طرح ہی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے ایک فنڈنگ, ایک فورن ایڈ آپ نے کسی سے لی ہے, لیٹ سی ایک لمحے کے لیے سپوز کر لیتے ہیں کہ اگر یہ پروہیبٹیڈ نہ ہو بھی ہو, تو پھر بھی یہ پولیٹیکل پارٹی کی ذمہ داری ہے کہ وہ جو اپنا اینول انہوں نے اپنے آڈٹ وہاں جو پیش کرنا ہے ادھر الیکشن کمیشن آف پاکستان میں, تو اس کے اندر انہوں نے پوری ڈیٹیل دینی ہے کہ ہمارے فنڈ کا سورس کیا ہے, فنڈ ہم نے کیسے خرچ کیے ہیں, اور اس وقت ایسٹس آف پولیٹیکل پارٹی کا کیا ہے. میں یہاں آپ کو روکنا چاہوں گا, اس وقت ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل فیصل چودھری ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن کے اوپر موجود ہیں, اس کیس کو فالو کر رہے ہیں, ان سے جان لیتے ہیں اس کیس کی قانونی پہلو کیا کیا ہیں. فیصل چودھری صاحب, ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو سر.
फैसल चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, हुकूमत, वफाक इस केस को किस नजर से देखती है? क्या आप समझते हैं कि ये कानून के मुताबिक एक फिट केस है या फिर ये सिर्फ एक वक्त गुजारी है और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को बदनाम करने की कोई कोशिश है? जी, ये कोई कानूनी केस है नहीं है जी। कानूनी तौर पे तो ये फैसला हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट इस केस को जो है वो तफसील से देख चुकी है और इसको रिजेक्ट कर चुकी है, और हनीफ अब्बासी केस में। तो ये पॉलिटिकल रिटोरिक है जो कि चल रहा है, कोई सीरियस थ्रेट जो है मुझे इसमें हुकूमत के लिए, पीटीआई के लिए नजर नहीं आता है। चौधरी साहब, हनीफ अब्बासी का केस एक अलग केस था, अकबर एस बाबर का केस एक अलग केस है। हनीफ अब्बासी बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट गए थे जबकि अकबर एस बाबर एक पूरा प्रोसेस इवॉल्व किए हुए हैं। नहीं, वो दोनों अलग नहीं है केसेस, दोनों केसेस में इशू एक ही था, और बेसिकली जो अकबर एस बाबर साहब की पिटीशन है वही कॉपी पेस्ट करके हनीफ अब्बासी साहब के केस में वो एक इशू जो है वहां पर रखा गया था। अकबर एस बाबर का कहना यह है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने ताखीरी हरबे अपनाए, 5 साल इस केस को लटकाए रखा। अगर केस में जान थी तो आप पहले ही क्यों नहीं पेश हो गए और आपने इस केस को वाइंड अप करवाने की कोशिश क्यों नहीं की? 5 साल तक आपने लोगों को एक कंफ्यूजन के अंदर शिकार रखा। एक तो बात यह है कि कंफ्यूजन तो पॉलिटिकल पार्टी जब हो तो कंफ्यूजन इसमें कोई है नहीं ना, वो तो सियासत जब होगी तो सियासत को जाहिर एक दूसरे को कंफ्यूज करने के लिए की जाती है। 5 साल अगर केस पेंडिंग रहा है तो अदालतों में पेंडिंग रहा है या लैस कमीशन में पेंडिंग रहा है, तो मेरे ख्याल में आप इस बात को तो समझते हैं कि अगर केस में कोई कानूनी जवाब ना हो तो अदालत और कमीशन जो है वो केसेस को जेर इल्तवा तो नहीं रखती, वहां पे कोई कानूनी जवाब है इसलिए 5 साल केस चला। दूसरा, जो कानूनी मामला होते वो चलते हैं अपना अपने मेरिट्स पे कानून के तहत, उनको जो है। अब चौधरी साहब, जानना आपसे ये चाहूंगा कि अकबर एस बाबर के इल्जामात के जवाब के अंदर आप लोगों ने क्या दलाइल दिए हैं? कल से पेशियां रेगुलर होंगी, आपकी क्या तैयारी है, आपकी ग्राउंड्स क्या हैं, कुछ हमसे शेयर करेंगे आप? आप नहीं, वो एक तो आपको पता होना चाहिए कि मैं अपनी ओपिनियन एज एन एडवोकेट दे रहा हूँ, मैं उस केस को मैं प्लीड नहीं कर रहा, ना ही मैं पीटीआई को इस केस में प्लीड करता रहा हूँ। मैं उस हनीफ अब्बासी केस में वकील रहा था इस केस में, दैट्स व्हाई ये जो इशू है इट इज नोन टू मी। बाकी कल वो क्या करते हैं, उनकी लीगल टीम है, लीगल टीम भी क्योंकि पहले अनवर मंसूर खान थे, वो अटॉर्नी जनरल को पाकिस्तान हो गए, तो लिहाजा उनको जाहिर अपनी लीगल टीम के साथ आए। साहब, हनीफ अब्बासी का केस किन ग्राउंड के ऊपर कैंसिल हो गया था? वो शवाहद नहीं पेश कर रहे थे या सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि ये सुप्रीम कोर्ट की ताहाल ज्यूरिसडिक्शन नहीं बनती, पहले आप इलेक्शन कमीशन के पास जाए, या कोई और वजह थी? नहीं, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये जो सारे इल्जाम पीटीआई इमरान खान साहब पे लगे थे जो कि इस वक्त ये टेकअप करना चाह रहे हैं कमीशन ने, वही सारे इल्जाम थे, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसकी जो लीगल हदूद अरबा है उसको 1.5 साल में बड़ी बारीकबीनी से देख के तो ये फैसला किया था कि एक तो ये इमरान खान साहब के डिस्क्वालिफिकेशन का केस नहीं बनता, दूसरी बात यह है कि पीटीआई जो है वो फॉरेन फंडेड, जिसको ये कहते हैं फॉरेन एडेड पार्टी नहीं, प्रोहिबिटेड फंडिंग का केस है। प्रोहिबिटेड फंडिंग और जो फॉरेन फंडिंग की जो टर्म है ये भी कॉइन की गई है पॉलिटिकल राइवल्स की तरफ से, क्योंकि फॉरेन फंडिंग जो है वो कानून में एग्जिस्ट नहीं करती, फॉरेन फंडिंग नाम की कोई चीज होती नहीं है। तो ये उससे सुप्रीम कोर्ट ने ये जो इनकी अभी पिटीशन है कि पीटीआई को जो है फॉरेन एडेड पार्टी डिक्लेयर किया जाए, इसको भी रिजेक्ट किया, और ये कि जी वो सर्टिफिकेट एफिडेविट जो इमरान खान साहब ने दिया उसको भी उन्होंने ये कहा कि उसके कॉन्सिक्वेंस ऐसे नहीं है। जी फैसल चौधरी साहब, माशाल्लाह आपका एक बहुत गहरा कानून के साथ ताल्लुक है, जानना आपसे मजीद ये चाहूंगा कि ये किस तरह मुमकिन है कि आप किसी गैर मुल्की कंपनी से, एसोसिएशन से, फर्म से कोई अपनी पार्टी के नाम के ऊपर फंड ले लें, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी एक्ट इस चीज की मुखालफत करता है, इसकी इजाजत नहीं देता। देखिए, उसमें ये ऐसी बात नहीं है, वो प्रोहिबिटेड फंडिंग होती है ना। देखिए, फॉर एग्जाम्पल अगर एक चीज जो है कानून में ममनू है लेकिन वो फंडिंग ले ली गई, जैसे कंपनी है या कोई और है, देखना तो ये है कि कंपनी जो है वो पाकिस्तानी, अगर डुअल लाइसेंस पाकिस्तानी है तो
क्या वो किसी पाकिस्तानी को कंपनी को फंड कर सकते हैं, पार्टी को फंड करते हैं कि नहीं करते। इसी तरह के सीरियस इल्जाम जो है वो तमाम पार्टीज पे है, पीपल्स पार्टी पे भी यही इल्जाम है, नून लीग पे भी ये इल्जाम है कि उन्होंने अपनी जो अपनी कंपनियां बनाई हुई है अपनी पार्टियों के नाम से रजिस्टर्ड है और वो भी वहां से फंडिंग करती है या उसमें जो भी है। तो जो उसके साथ सुप्रीम कोर्ट ने ये भी किया, कहा इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन दी कि तमाम पार्टियों के अकाउंट की स्क्रूटनी की जाए। फैसल साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा है कि दीगर पार्टियों का भी फॉरेंसिक ऑडिट किया जाए, मालूम किया जाए कि इनको फंडिंग कहां से आती है। क्या ये गैर कानूनी और इंसाफ के तकाजों के मुनाफी नहीं होगा कि एक केस जो अपनी फाइनलाइजेशन की स्टेज के ऊपर है उसके साथ एक और पंडोरा बॉक्स खोल दिया जाए? अगर दीगर पार्टीज का आपने फॉरेंसिक ऑडिट करवाना है, उनके अकाउंट्स को चेक करना है, तो उसके लिए एक अलग केस दायर किया जाए? नहीं, ये बिल्कुल जो है ये सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस के मुताबिक हो रहा है ना। जैसे मैंने अर्ज किया कि अनिल अब्बासी केस में ये इशू आया और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्शन दी कि तमाम पार्टीज का जो है फंड का ऑडिट किया जाए बला तफरीक। तो जाहिर है जब एक किस्म के इल्जाम होंगे और एक ही किस्म की जो है वो चीजें होंगी तो तमाम पार्टीज के सिक्योरिटी करते हुए ये भी तो देखना है ना किसी भी अदालत या ऑफिस में कि ऐसा ना लगे कि कोई भी पार्टी टारगेट हो रही है, उससे फिर गलत तासर जाता है। तो उस तासर को जो है रद्द करने का बेहतरीन हाल तो है कि सबकी जो है सिक्योरिटी की जाए। और दूसरी बात यह है कि पब्लिक कंजम्पशन के लिए ये होता नहीं है, कानूनी तौर पे जो फंड है वो इलेक्शन कमीशन और पॉलिटिकल पार्टीज का आपस में मसला होता है क्योंकि ये पब्लिक फंड नहीं है। जैसा कि ये तासर दिया जा रहा है वो मेंबर जो होते हैं पोलिटिकल पार्टीज के उनके डोनेशन होती है, लिहाजा वो पार्टी और उनके मेम्बरान से आपस का मामला होता है। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी आपका, बड़ी तफसील के साथ आपने हमें फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से आगाह किया और आपने बताया कि आप इसी किस्म के एक केस में सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पेश हो चुके हैं। लेकिन महसूस आज चौधरी साहब की गुफ्तगू से भी ये हुआ कि उस केस की और इस केस की ग्राउंड्स के अंदर बहुत ज़्यादा फर्क मौजूद है। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हम चलेंगे अब्बास चदर की जानिब और उनसे जानेंगे कि किस हद तक वजन नज़र आता है इन्हें अकबर एस बाबर के दलाइल में या फिर फैसल चौधरी के दलाइल में। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, अब्बास चदर हमारे साथ मौजूद हैं। फॉरेन फंडिंग केस की सूरत हाल क्या है, फैसल चौधरी के दलाइल में वजन ज्यादा है या अकबर एस बाबर कानूनी बात कर रहे हैं, ये बात चदर दोनों की गुफ्तगू सुन ली, पटिशनर के दलाइल भी आपने सुन लिए और इस केस को वाइंड अप करवाने वाले सुप्रीम कोर्ट के अंदर फैसल चौधरी के दलाइल भी आपने सुन लिए। क्या कहेंगे आप, कहाँ पर केस ये स्टैंड कर रहा है? देखिए राय साहब, जो इस वक्त इशू है वो जो तरीके इंसाफ के लिए मुश्किल जो आ रही है वो ये है कि अगर ये साबित हो जाता है कि इन्होंने फॉरेन फंडिंग कोई एड इन्होंने बाहर से ली है तो ये डेफिनेशन में चले जाएंगे फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी। फैसल चौधरी कहते हैं ये जुर्म ही कोई नहीं है। नहीं, ये जुर्म है। आप जब फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी होंगे इट मीन्स कि आप पाकिस्तानी पॉलिटिकल सिस्टम के तहत नहीं बल्कि आप किसी फॉरनर किसी भी मुल्क की तरफ से, किसी बड़े इदारे की तरफ से, मल्टीनेशनल कंपनी की तरफ से या जो भी एजेंसीज हैं उनकी तरफ से आपको इस हवाले से सपोर्ट की गई और आपने वो एक सेटअप पाकिस्तान में बनाया। लेकिन अगर ड्यूल नेशनल हो, आप दोहरी शहरियत के हामिल हो, पाकिस्तान के भी आप शहरी हो, फिर सूरत हाल क्या हो? वो देखिए जो इंडिविजुअल में वही मैंने आपको अर्ज कर दी कि इंडिविजुअल अगर एक आदमी आपका मेंबर है, पार्टी मेंबर है, वो आपको डोनेशन दे रहा है कानून के मुताबिक, कानूनी तरीके कार के मुताबिक ट्रांसफर हो रहा है आपके अमाउंट अकाउंट में, तो वो एक सेपरेट इशू है। लेकिन फैसल चौधरी का कहना ये है कि अगर दोहरी नेशनल होने के साथ साथ आपकी कोई कंपनी भी है और आप उस कंपनी के थ्रू देते हैं तो फिर भी कोई कानूनी कबाहत नहीं? नहीं, यहाँ पे ये फंस कहाँ रहे हैं मैं वो भी अर्ज कर दूँ। देखिए एक बात तो ये है कि ये डिनायल है इनकी तरफ से कि हमें फॉरेन एड हमने नहीं ली, और अगर जो हमें फॉरेन एड मिली भी है तो वो डिक्लेयर्ड है, ये एक इंस्टांस इनका ये है। दूसरा देखें, जब आपने पहले जो मैंने पहले अर्ज की थी कि आपने एवरी ईयर जब ऑडिट रिपोर्ट पेश करनी है और उसके अंदर आपने अपना सोर्स ऑफ इनकम बताना है, आपने एसेट्स बताने हैं और उसके बाद आपने एक्सपेंडिचर बताने हैं, तो उसके अंदर एक नीचे हेड ऑफ जो पॉलिटिकल पार्टी है उसने एक डिक्लेरेशन देना, जिसे हम ओथ के ऑन ओथ एक चीज़ कहनी है कि जो ये शीट मैंने दी है या ऑडिट रिपोर्ट में जमा करा रहा हूँ ये दुरुस्त है। अब आप सपोज कर लें यहाँ पे, क्योंकि फैसला जारी बात है अभी आना है तो हम इसके ऊपर अपनी तरफ से जजमेंट तो नहीं दे सकते,
ये बात साबित हो जाए कि कुछ बात साबित होने पे भी आएंगे, लेकिन अभी थोड़ा सा मुझे ये फॉरेन फंडिंग के मामलात को मैं समझने की कोशिश करूंगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का पॉइंट ऑफ व्यू ये भी मंजर आम पर आता रहा है कि उन्होंने किसी मुल्क के अंदर अकाउंट खोला, फंड रेजिंग करनी थी, जब फंड कलेक्ट हो गए तो उस अकाउंट को बंद करवा दिया गया या वो अस खुद बंद हो गया, उसको टेक्निकल लैंग्वेज में शायद डॉर्मेंट कहते हैं, अकाउंट डॉर्मेंट हो जाता है, बंद हो जाता है, और इसलिए उस अकाउंट का जिक्र इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में नहीं किया जा सका। अब यहां पर कानूनी के जो सूरत हाल है वो क्या होगी? एक ही बात ये वही मैं अर्ज कर रहा हूं कि आप फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी हैं तो फिर तो आप ये सब कुछ करें। आप फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में आना चाहते हैं तो आप करें, जब आप उसकी डेफिनेशन में आएंगे तो फिर आप पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तानी पॉलिटिकल पार्टी से निकल जाएंगे। नहीं, मैं मेरा सवाल आपसे ये है कि फर्ज कीजिए एक पाकिस्तानी है जो ड्यूल नेशनल है, वो अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में जाती हैसियत के अंदर फंड देता है पार्टी को, लेकिन जब आपने वो फंड रेजिंग कर ली वहां पर, आपने उस अकाउंट को उसको फॉलो नहीं किया, वो डॉर्मेंट हो गया या उसे बंद कर दिया गया, लेकिन आप वो अकाउंट पैसे लेकर पाकिस्तान आ गए, आपने गोशवारों के अंदर साबित नहीं किया। अकबर एस बाबर का इल्जाम यह भी है कि अगर वो पैसे आए हैं तो वो पैसे कहां गए, कहां पर खर्च किए गए, किस चैनल के जरिए पाकिस्तान आए, इस हवाले से भी नहीं बताया गया। फर्ज कीजिए अकबर एस बाबर का यह इल्जाम दोस्त साबित हो जाता है कि दोहरी शहरियत का हामिल पाकिस्तानी था, जरूर था, उसने फंड भी दिए, लेकिन वो किस चैनल से पाकिस्तान आए, वो मनी ट्रेल इनके पास नहीं है, तो फिर सूरत हाल क्या होगी? वही सूरत हाल है ना। एक अब इसको दो आप इसको पोर्शन में तकसीम करें। नंबर वन, जो फॉरेन एड लेना है या फंडिंग हम जिसे कहते हैं, इसके मतलब मैंने अर्ज कर दी आपको, किसी भी फॉरेन कंट्री से, पॉलिटिकल वहाँ की पार्टी से, किसी एसोसिएशन से, किसी कंपनी से, किसी प्राइवेट कंपनी से आप फंडिंग नहीं ले अरेज अराइज नहीं कर सकते। ठीक, अब आ जाएं कि लेट्स सी, अगर आपने पाकिस्तान से बाहर जो के मेंबर हैं आपकी पॉलिटिकल पार्टी के, वो आपको एक अमाउंट कलेक्ट करके दे देते हैं, जी 10 रुपए इकट्ठे हो गए। अब जब वो पाकिस्तान में आपके अकाउंट में ट्रांसफर होने हैं तो आपने उसको फिर कानूनी तरीकाकार से पाकिस्तान में लेके आना है ना। आप उसको हुंडी के जरिए नहीं ला सकते, आप उसको एक्सचेंज नहीं कर सकते कि उधर से पैसे दे के इधर यहाँ दूसरे पैसे ले रहे हैं। वो जो पैसे हैं जो आपने बाहर, अगर आप सपोज करते हैं कि बाहर आपने इतने करोड़ इकट्ठा किए और वो पाकिस्तान के अंदर आए और आने का तरीकाकार नहीं है, ट्रेल नहीं है, तो यहाँ पे भी आपने अपनी डिक्लेरेशन जो आप कोर्ट, जो आप इलेक्शन कमीशन को जमा करवा रहे हैं, जो ओथ आप अपना दे रहे हैं, वहाँ पे भी आप झूठे साबित होंगे। और जब अगर आप झूठ इस हवाले से भी साबित होता है तो फिर भी आपकी जो पार्टी है वो आप बीइंग हेड ऑफ द पार्टी जो आप डिक्लेरेशन दे रहे हैं और उस डिक्लेरेशन में अगर आप कुछ गलत चीज़ बयान कर रहे हैं तो ये भी आपने कानूनी तौर पर जुर्म किया है और इस हवाले से भी आपके ऊपर जो है वो कदगन लगेगा और उस हवाले से भी आपको जो है वो ये आपके ऊपर बैन किया जा सकता। अब एक चीज़ मैं जरूर अर्ज कर, जी जी, ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी पहले डिसाइड फरमा दिया। अब पहली बात तो ये है कि मेरी दानिश में जहाँ तक मुझे इलम है, एक थोड़ा बहुत कानून का एक मैटर, अगर सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अगर उसको डिसाइड फरमा दिया पर्टिकुलर एक इशू को और वो आगे अपीलेंट उसको उन्होंने किसी फोरम पे सुप्रीम कोर्ट में आगे उस बेंच के खिलाफ उन्होंने रिव्यू वगैरह कुछ दायर नहीं किया तो वो फाइनल अथॉरिटी समझा जाएगा और उसके बाद कोई मैं ये समझता हूँ बासदर साहब, यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके हामी जो हैं वो मामले को थोड़ा सा कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में मामला गया था इमरान खान की बरतरफी का, इमरान खान की नाअहली का, जबकि ये मामला एक पोलिटिकल पार्टी के हवाले से है। वहां पर मामला चूंकि इसलिए मुस्तरद किया गया कि एक इंडिविजुअल को फोकस किया गया था और इमरान खान ने जाती हैसियत के अंदर तो फंड कलेक्ट नहीं किए थे, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर कलेक्ट किए थे। और अगर हनीफ अब्बासी वहां पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को पार्टी बनाते तो मुमकिन है कि अदालत शवाहद देकर कुछ और फैसला करती, लेकिन यहां पर केस डिफरेंट है। यहां पर एक पॉलिटिकल पार्टी को जो है वो फरीक बनाया गया है और 23 के करीब अकाउंट्स की निशानदेही बकौल अकबर एस बाबर के उन्होंने कर दी है। जी हां, देखें इधर क्या होना है, यहां पे इन्होंने सिक्योरिटी करनी है, सिक्योरिटी करने के बाद एक रिपोर्ट तैयार करनी है कि जी ये इन फैक्ट यहां से अमाउंट जो है ऐसी अमाउंट्स हैं जो फॉरेन एडिड हैं या ऐसी अमाउंट्स हैं जो कि इलीगल चैनल के साथ इस पार्टी ने पाकिस्तान में मंगाया। और जब ये रिपोर्ट तैयार होनी है तो अल्टीमेट पॉलिटिकल पार्टी को
अब प्रोसेस के तहत ही आपने उसके ऊपर बैन करना है ना, फिर आप ये फेडरल गवर्नमेंट इन्वॉल्व होगी और फिर सुप्रीम कोर्ट में मैटर जाएगा। अच्छा, अगर फर्ज कीजिए, स्पेकुलेशन है, हम मुख्तलिफ पहलुओं से देखते हैं, अगर ये केस रिजेक्ट हो जाता है तो फिर अकबर एस बाबर का कहना यह है कि वो दीगर कानूनी फोरम इख्तियार करेंगे। आपके नजदीक अगर अकबर एस बाबर की दरखास्त रिजेक्ट हो जाती है और ये कहा जाता है कि इमरान खान ने जितने फंड इकट्ठे किए या उनकी पार्टी ने जितनी भी कलेक्शन की है वो कानूनी है, तो फिर अकबर एस बाबर के लिए रेमेडी क्या रह जाती है? क्या मामला यहां पर खत्म हो जाएगा या फिर एपलेंट फोरम कोई मौजूद है और वो कौन सा है? ऑब्वियसली देखें, अगर उसके पहला जो फोरम है जो सिक्योरिटी के लिए जो प्रॉपर फोरम है वो तो आपको पता है इलेक्शन कमीशन ही है। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ वो हाईकोर्ट में जा सकते हैं, हाईकोर्ट के बाद अल्टीमेट वो सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। और अगर हम फर्ज ये कर लेते हैं कि फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ और अकबर एस बाबर के हक में आ जाता है तो फिर सूरत हाल क्या होगी? क्या बनेगा असेंबलियों का, क्या बनेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अराकीन का और वजीर आजम का अपना स्टेटस क्या होगा? देखें, अगर ये चीज़ साबित हो गई कि ये फॉरेन फंडिंग हुई है और ये इलीगैलिटी जो है इनकी और ये फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी है तो ऐसे हालात के अंदर कानून ये कहता है। अच्छा, एक दफा मैं फिर वाजे कर दूं, हम हर चीज के साथ इफ लगा रहे हैं, हम स्पेकुलेट कर रहे हैं कि अगर ये होता है तो आगे क्या रेमेडीज मौजूद हैं और अगर ये होता है तो आगे क्या रेमेडीज मौजूद हैं, हमारी बात कोई हतमी नहीं है। जी चदर साहब, जब ये रिपोर्ट सबमिट होगी तो यहाँ पे अब इस वक्त जो पार्टी जिस पार्टी के खिलाफ सिक्योरिटी हो रही है, जिस पार्टी के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन हो रही है, वो चूंकि खुद बरसे इकतदार है, फेडरल गवर्नमेंट में है, तो कानून ये कहता है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेजेगी कि ये फलां पार्टी जो है ये पोलिटिकल, ये फॉरन एडेड पोलिटिकल पार्टी है, लिहाजा इसके ऊपर बैन लगाया जाए। तो इधर अगर ये ऐसा कानून ये कहता है, यस, अगर ऐसा हो जाता है तो मेरे ख्याल के मुताबिक तो यहाँ पर दो चीज़ें होंगी। एक तो से जो इलेक्शन कमीशन है एक रेफरेंस भेजेगा फेडरल गवर्नमेंट को और साथ ही उसको रेफरेंस जो है उसी रेफरेंस को साथ सुप्रीम कोर्ट को डायरेक्ट भिजवा देना चाहिए ताकि इंडोर्स किया जाए उसके इंडोर्स के, ताकि अगर फर्ज करो गवर्नमेंट उसके ऊपर कोई डिले भी करती है तो एक कम से कम एक प्रोसेस में चल पड़े। अच्छा, लेट्स सी, अब एक फाइनल कंक्लूजन पे आ जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट में इसकी हियरिंग के बाद सुप्रीम कोर्ट में ये बात साबित हो जाती है ये फॉरन एडेड पोलिटिकल पार्टी है तो ऐसे हालात के अंदर क्या होगा कि वो पॉलिटिकल पार्टी का अलदम करार करा दी जाएगी और उसके तमाम तर जो भी लोग उसके सिंबल पे इलेक्ट हुए हैं उनकी सारी वो डीसीटेड हो जाएंगे और वो जो लोग जो डीसीटेड हुए हैं वो फिर 62-63 की डेफिनेशन में भी जाएंगे और एक नया एक बहुत बड़ा एक सर्कल जो आप समझें वो चलेगा क्योंकि आपने ओवरऑल प्रोसीजर जो है उसके अंदर आपकी बेस जो है आप ट्रुथफुल नहीं रहे जिस वजह से आपको पता है। माजी में अब्बास सदर साहब इससे मिलता जुलता केस है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ भी हुआ था जब सेनेट के इंतखाबात से कबल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को नाहल करार दे दिया गया था और उस इंतखाबी निशान के ऊपर इंतखाब नहीं लड़ सके थे, एक नया निशान उन्हें लेना पड़ रहा था। क्या यह उससे मुमासलत रखता है केस? इसके ऊपर भी बात करेंगे और इसके अलावा हम बात करेंगे कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ केस आ जाता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मजीद क्या रेमेडीज मौजूद हैं। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, बात हो रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, ऑप्शंस क्या बचे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और इस केस के मुदई अकबर एस बाबर के पास। अब्बास सदर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। अब्बास साहब, सवाल छोड़ के गया था आपके पास कि क्या माजी करीब के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ कुछ ऐसा मिलता जुलता केस, किसी हद तक इससे मुमासलत रखता हुआ केस हुआ था? मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कोई केस ऑलरेडी पहले मुस्लिम लीग नून के खिलाफ ऐसा कुछ हुआ है। वो मुझे जहाँ तक याद आ रहा है कि वो सिंबल के ऊपर वो डिस्प्यूट आया था कि मियां नवाज साहब ने बतौर प्रेसिडेंट उन्होंने वो सिंबल इशू कर दिए, वो टिकट इशू की थी और उसके ऊपर ये बाद में वहाँ पे वर्डिक्ट आ गया था कि चूंकि ये प्रेसिडेंट पे नहीं रह सकते तो लिहाजा इनके दिए हुए जो टिकट्स हैं। अब्बास सदर साहब, मामला तो अहलियत का है ना, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहसियत पार्टी अहलियत को चैलेंज कर दिया जा गया है और जैसे कि तवक्को ये की जा रही है अकबर एस बाबर की जानिब से कि फैसला उनके हक में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आएगा तो फिर तो मामला अहलियत का ही बन जाता है। नहीं, अहलियत वहाँ इंडिविजुअल की अहलियत है, यहाँ पार्टी की अहलियत की बात हो रही है। वहाँ पर मियाँ नवाज शरीफ की ज़ात की बात के ऊपर एक वर्डिक्ट था
इधर आना है, आपने अपनी पोलिटिकल एडेड पार्टी, आप फॉरन पोलिटिकल एडेड पार्टी हैं कि नहीं है? अगर आप फॉरन पोलिटिकल एडेड पार्टी हैं तो फिर कानूनी पाकिस्तान के अंदर फिर नुकता नज़र में तो आप का तमाम दर किया हुआ जो कुछ भी आपके फेवर में है या आपके खिलाफ है वो सब फिर आपके खिलाफ ही जाएगा। वो मियाँ नवाज शरीफ की ज़ात की हद तक वो एक वर्डिक्ट था, उस वजह से वो सिंबल की उनको अलॉटमेंट के ऊपर डिस्प्यूट आ गया था, तो उन्होंने कहा था कि बात फेयर है कि एक प्रेसिडेंट नहीं वो रह सकते, तो अगर उन्होंने टिकट इशू किए हैं तो उनको फिर सिंबल नहीं मिलेगा। अच्छा, अब्बास सिदर साहब, फर्ज कर लेते हैं एक लम्हे के लिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कमीशन की जानिब से नाहली का सामना करना पड़ता है, अगर ये पड़ता है तो फिर मामला फेडरल गवर्नमेंट के पास जाएगा, और इमरान खान का अपना बयानिया तो ये रहा है कि जिस शख्स के खिलाफ केस हो वो अगर बरसर इक्तदार होगा, वो अगर मुक्तदर हलकों के अंदर मौजूद होगा तो शफाफियत जो है वो खत्म हो जाती है। क्या आपके नजदीक कानून के अंदर कोई ऐसी तौजीह, कोई ऐसी वजह मौजूद है कि इमरान खान आज खुद स्टेप डाउन हो जाए अगर केस इलेक्शन कमीशन से उनकी पार्टी के खिलाफ आता है? देखें, मैं नहीं समझता कि उनको फॉर द टाइम नहीं, लेट्स सी। अगर अब पहले ये देखना कि फैसला होना क्या है। इलेक्शन कमीशन ने एक स्क्रूटनी करने के बाद एक रिपोर्ट सबमिट करनी है टू दी फेडरल गवर्नमेंट। अब अगर रिपोर्ट ये बन जाती है, इखलाकी तौर पे भी अगर हम बात करें, अगर ये रिपोर्ट बन जाती है और ये बात साबित हो जाती है कि फॉरन एड यहाँ पे थी, तो ऐसे हालात के अंदर तो बिल्कुल उनको चाहिए कि वो विड्रॉ करें, और विड्रॉवल के बाद वो मैटर सुप्रीम कोर्ट में भेजें, और जब तक सुप्रीम कोर्ट इसको डिसाइड नहीं करती वो मुल्क को मत चलाएं। ये केस तो आपके सामने है कि जब नवाज शरीफ का दौर हुआ तो ये बयानिया इमरान खान का बयानिया था, और दूसरी बात ये कि मौलाना फजलुर रहमान बड़े खुश नजर आते हैं, आज तो उन्होंने यहां तक भी कह दिया कि दिसंबर के अंदर हमें यकीन दहानी करवाई गई है। अब यकीन दहानी किसने करवाई है, क्यों करवाई है, कानून के जाब्तों को, कानून के दलाइल को मद्देनजर रखते हुए करवाई गई है, या इसके पीछे मुहरकात कुछ और हैं और कौन लोग हैं, ये तो फजलुर रहमान ही बेहतर बता सकते हैं। लेकिन फर्ज कीजिए कोई ऐसा फैसला आ जाता है तो मौलाना फजलुर रहमान का बगले बजाना दुरुस्त है, या फिर अभी इस प्रोसेस को कई महीने, कई दिन, कई साल लग सकते हैं? एक इलेक्शन कमीशन के अंदर 5 साल लग गए तो अभी तो आपके पास हाई कोर्ट की रेमेडी मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, या फिर डायरेक्ट आपको सुप्रीम कोर्ट जाना होगा? नहीं, वो तो आपने बात दुरुस्त की है कि अभी ये इतनी जल्दी वाला मसला तो है नहीं। अगर फर्ज करो ये डे बाई डे हेयरिंग करने के बाद ये फैसला हो भी जाता है तो उसके बाद रेफरेंस है वो फिर आपने फेडरल गवर्नमेंट को भिजवाना है, फेडरल गवर्नमेंट ने फिर सुप्रीम कोर्ट को हेयरिंग देनी है, और मे बी जो गवर्नमेंट है वो इस फैसले के खिलाफ जो भी से यहाँ से रिपोर्ट बनती है उसको वो अपीलेट फोरम, उसके अपीलेट फोरम तो नहीं कहेंगे पर चले अल्टीमेट इनहेरिटेड ज्यूरिसडिक्शन जो कि हाईकोर्ट की होती है तो वो हाईकोर्ट में जा सकते हैं, तो वो हो सकता है पहले उसको उधर लेके जाएं। तो लेकिन यहाँ जो कि मामला है इसलिए भी ये ज़्यादा डिले हो जाएगा क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट खुद वही पार्टी है जिस पार्टी के मतलब ये फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी की इन्वेस्टिगेशन हो रही है। तो मेरा ये ख्याल ये है कि इसके अंदर एक चीज़ तो ज़रूर हो जाएगी, अगर ये चीज़ साबित हो जाती है कि ये फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी है और इन्होंने बाहर से फॉरेन कंट्री से कोई फंड्स लिए हैं, तो ये एक इखलाकी तौर के ऊपर धचका तो बहुत बड़ा लगेगा और एक कानूनी धचका भी है, और अगर ये यहाँ से इन्वेस्टिगेशन बन के चली जाती है तो इट इज़ लाइक डैट के जैसे आप समझे एक चार्शीट है और उस चार्शीट से फिर बाहर निकलना जो ना बड़ा मुश्किल। अब्बास सिदर साहब, आखिरी सवाल इस हवाले से करना ये चाहूँगा कि क्या कानून के मुताबिक यकदम सरकलम होगा, यकदम पार्टी को कलदम करार दे दिया जाएगा, या इसकी शिद्दत है कि लाइक मुख्तलिफ जराइम के अंदर शिद्दत को देखा जाता है उस हिसाब से सजा का तयन किया जाता है? फ़र्ज़ कीजिए कि अगर ये फॉरन फंडिंग जो है वो पाकिस्तानियों के थ्रू, पाकिस्तानी कंपनियों के थ्रू जो है वो साबित होती है तो क्या यही सज़ा होगी, और अगर किसी हमसाया मुल्क से, किसी दुश्मन मुल्क से फंडिंग साबित हो गई तो भी यही सजा होगी, या इसकी शिद्दत के अंदर, इसकी इंटेंसिटी के अंदर फर्क आ जाएगा? फर्क देखिए दोनों जगहों पे फर्क नहीं आएगा। आपने फॉरेन फंडिंग की, फॉरेन एडेड हैं आप, इस पे भी फर्क नहीं आएगा। दूसरी बात कि अगर लेट्स सी आपने सही सोर्सेज, जायज सोर्सेज, आपने मेंबर से आपने फंड्स लिए हैं लेकिन वो पाकिस्तान के अंदर आपने कानूनी तरीका से उसको ट्रांसफर नहीं किया, तो यहाँ पे भी शिद्दत वही है जो कि आपकी फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी होने की शिद्दत है। यहाँ तो छोटी सी और वजाहत चाहूंगा कि फर्ज कीजिए आपने लीगली आपने ट्रांसफर कर लिए हैं पाकिस्तान में लेकिन इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में शो नहीं किए, फिर भी वही चीज है। आप तीनों जगहों पर आपने जब ऑडिट रिपोर्ट जमा करवानी है सालाना, ये तो मैं एक दफ़ा की बात नहीं कर रहा, एवरेज एनुअल की बात कर रहा हूँ, तो उसका जो पार्टी हेड है उसने सर्टिफिकेट भी साथ देना है कि हाँ यहाँ पर दफा 62-63 ही लगी।
नहीं 62-63 के इशू चलें, आप इसको भी थोड़ा सा मिलें कि जब आप एक जगह के आप इलेक्शन कमीशन के अंदर ये बात साबित हो जाती है कि आपकी अंडरटेकिंग, आपका सर्टिफिकेट झूठा है, आपने गलत बयानी से काम लिया है, तो वहाँ पे आपको अल्टीमेट फिर 62-63 के आप शिक में चले जाएंगे, क्योंकि आपका मजलिस शूरा का मेंबर बनने के लिए जो डेफिनेशंस हैं उसके अंदर ट्रुथफुल होना, सच्चा होना, ये एक एक बेसिक उसकी रिक्वायरमेंट है। और आपको ये भी याद होगा कि मियां नवाशी साहब ने इनकम की डेफिनेशन में रहते हुए जो उनको पे मिलनी थी, और वो समझ रहे थे कि मेरे बेटों से जो कि मिलनी है तो ये मेरी इनकम की डेफिनेशन में नहीं आती, और वो वो इनकम इन्हें ट्रांसफर भी नहीं हुई। नहीं हुई, वो ट्रांसफर भी नहीं हुई, वो इनकम उसको ना समझते हुए उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया, तो सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया कि ये चूंकि इनकम की डेफिनेशन में आती थी तो आपने ये डिक्लेयर नहीं किया, इट मीन्स कि आप जो हैं वो आप ट्रुथफुल नहीं हैं, आप 62-63 के जद में आते हैं, तो इसलिए आप घर चले जाएं। नाजरीन की याददाश्त के लिए सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि जब 62-63 का मामला हुआ तो तकरीबन तमाम सियासी जमातें इस सेक्शन की मुखालफत कर रही थी, और उनका कहना यह था कि इसके अंदर तरमीम होनी चाहिए, लेकिन इमरान खान वाहिद सियासतदान थे जो कहते थे 62-63 की जद में अगर मैं भी आता हूं तो यह तरमीम खत्म नहीं होनी चाहिए। देखते हैं कि इमरान खान का मौकफ 62-63 के हवाले से क्या रहता है और कानून अपना रास्ता कैसे निकालता है। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी रियासत मदीना का मॉडल बनाने वालों के हवाले से है। इस कहानी का अंजाम बच्चों की अम्बात है। रियासत मदीना के अंदर तो यह कहा जाता था कि अगर दजला के किनारे कोई कुत्ता भी भूख से मर गया तो खलीफा उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हा उसके जिम्मेदार कंसिडर किए जाएंगे। ये किसी और का नहीं खलीफा वक्त का कहना था, लेकिन आज इंसानी जानें जाया हो रही हैं। आज के दिन के अंदर 3 और रवा के अंदर 30 से ज़ायद बच्चे अल्लाह को प्यारे हो गए ग़िज़ाई किल्लत की वजह से। और इस साल का अगर फिगर उठा के देखिए, जो फिगर तकरीबन 9-10 माह का बनता है, इस दौरान 300 से ज़ायद बच्चे खालिक़े हकीकी से जा मिले हैं। तफसीलात क्या हैं, किस तरह इस मामले को कंट्रोल करने के लिए सिंध और वफाकी हुकूमतें कोशिश कर रहे हैं, जानते हैं अपने रिपोर्टर नदीम शहजाद से। जी नदीम शहजाद जी, थर के इलाके मिट्टी के अंदर छाछरो और दिगर अतराफ के जो इलाके, यहाँ पर बच्चों में जो गजाई किल्लत का एक बहुत बड़ा मसला एक अलमिया बन चुका है, जिसमें देखा जाए तो सिंध हुकूमत, वफाकी हुकूमत और आलमी इदारे भी अपना फंडिंग कर चुके हैं, दावे वादे जरूर किए जा रहे हैं, लेकिन बच्चों की अमवात का सिलसिला जो है थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। इस वक्त देखा जाए तो कई घरों के दर्जनों चराग जो है वो बुझ चुके हैं, और इसकी बुनियादी वजह गजाई किल्लत है, जिसकी वजह से उनके वजूद के अंदर विटामिन की कमी और कैसाली और ये वो तमाम तर मामला जिससे मुख्तलिफ किस्म की अमराज जो इन बच्चों के अंदर जन्म ले रही है, उन बच्चों को देख कर इंसानियत का वो खौफ आ जाता है कि उन बच्चों के अंदर जो सूरत हाल है। लेकिन हुकूमती सतह पर अगर बात की जाए तो सिंध हुकूमत की, तो वफाकी हुकूमत की बात की जाए तो गवर्नर सिंध जो है इमरान साहब, उन्होंने भी दौरे किए, वादे दावे जरूर किए। सिंध हुकूमत तो दावेदार है कि मजबूत और मौसर इकदाम किए जा रहे हैं, लेकिन अब अगर बात की जाए आलमी इदारों की भी, तो अरसा तराज से कई सालों से यहाँ कैदसाली का जो मामला है ये एक चैलेंज बना हुआ है इन इदारों के लिए भी, हुकूमत के लिए भी, लेकिन वो फंडिंग अगर दी जा रही है तो फंडिंग जा कहां रही है, इसका कोई ऑडिट, इस पर कमेटियां जरूर बनाई गई हैं असेंबली के अंदर। नदीम शहजाद, आपको याद है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब इस इलाके के अंदर विजिट करने के लिए गई थी, उस वक्त के वजीरे आला के लिए रेड कॉर्पोरेटेड था, और 18 के करीब डिशें उनके इस्तकबाल पर बनाई गई थी, जहां पर वो बच्चों से ताजियत करने के लिए गए थे, उन बच्चों से ताजियत, उनके वालदैन से ताजियत करने के लिए गए थे जिनकी गजाई जरूरियात पूरी नहीं हो रही। जी बिल्कुल, वो एक VVIP प्रोटोकॉल दिया गया था, और वो भी उस वक्त एक वाक्य रोनमा जिस पर वजीर आला सिंध पहुंचे थे, और उस पर जो डिशें जो उनका एहतमाम किया गया था, हिरन के गोश्त, जिगर, इस किस्म की वो डिशें थी, मुर्गन गिजाएं थी, लेकिन उन बच्चों की परेशान हाल कोई नहीं था, उनके वालदेन की इसको दुहाई थी। इस पर मीडिया ने जब रिपोर्ट की तो उस वक्त के वजीर आला सिंध ने जो है बजाय इस पर के जो मामला हुए थे, जो फंड जिस हवाले से वो गए थे, लेकिन यहाँ देखा जाए तो गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन जरूर है, वादे दावे जरूर किए जाए। क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वफाकी हुकूमत की कोई जिम्मेदारी नहीं है? क्या वफाकी हुकूमत इस हवाले से कोई काम कर रही है? मान लिया कि सिंध हुकूमत, सूबाई हुकूमत काम नहीं कर रही, ये डोमेन उनकी है, ज्यूरिसडिक्शन उनकी है, लेकिन वफाक की भी तो कोई जिम्मेदारी है, वफाक इस हवाले से कोई काम कर रहा है?
जी वफाकी वाले से अगर बात की जाए तो वहाँ के MNA जो है रमेश कुमार जो है वो के अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उनकी शमूलियत जो अकलीती MNA जो नुमाइंदे वहाँ के वो थर से ताल्लुक रखते हैं, थर की बहुत ज्यादा ग्राउंड रियलिटी को के हकैक को भी वो जानते हैं, आवाज भी तो वक्तन फक्तन अकलीती नुमाइंदे यहाँ पे आते रहे। इस वक्त भी वफाक में देखा जाए तो थर की नुमाइंदगी है और गवर्नर सिंह जो है वो वफाक के हैं, वो तमाम तर सूरत हाल को जानते हैं और फिर उनका खुद जो यहाँ के अकलीती MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेडिसिन के से उन वाबस्ता है, उनका बहुत बड़ा बिजनेस है, वो इस तमाम सूरताल को हकीकी तौर पर जानते हैं लेकिन इस पर अमली इकदाम जो नजर नहीं आ रहे। इस पर वहाँ के जो वासी हैं जो थर के रहने वाले मिट्टी के ये बच्चे कौम के बच्चे उनकी जो आवाज है वो कहाँ जाए, कौन सुनेगा, कौन इस बहुत बहुत शुक्रिया आपका नदीम शहजाद अब्बास छदर साहब। क्या पाकिस्तान के आवाम की जिम्मेदारी सिर्फ टैक्स पे करना रह गई है कि ये लोग टैक्स देते रहे और हुक्मरान अपने अलल्लो तलल्लो के अंदर उड़ाते रहे, इन गरीब बच्चों की जिम्मेदारी किसके ऊपर है? क्या सूबाई हुकूमत इस बात की जिम्मेदार है? क्या वफाक की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती? क्या इन बच्चों को भूख से मरने दिया जाए, सिसकने दिया जाए और हम लोग टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर बैठकर इनका मातम करते रहें? आपकी बात दुरुस्त है कि ये यहां पर अगर सोचा जाए तो मदीना की रियासत तो ऐसी रियासत थी कि बस वैसी रियासत सोचना जो है वो भी हमारे यहां इस हालात में तो मुमकिन ही नहीं है। आप देखें कि बात यह है कि अगर फेडरल गवर्नमेंट ने कुछ नहीं करना तो फेडरल गवर्नमेंट फिर छोड़ दे, बंद कर दे, फिर सूबों में सारा तकसीम कर दे। फेडरल गवर्नमेंट की बेसिक जिम्मेदारी फेडरल गवर्नमेंट से स्टार्ट होती है जहां पे बहरान आ जाए, ऐसा बहरान जिस बहरान के अंदर इंसानी जाने जा रही हैं, जैसे कि यहां पे बच्चे गजाई गिल्लत से फौत हो रहे हैं और फिर ये पूरी दुनिया से जो इंटरनेशनल एड आती है और इस तरह की जो इन हवालों से भी एड लेते हैं तो ये कम अज़ कम अपनी निगरानी में वहाँ तक पहुँचवा दें तो फिर भी शायद ये ना हो। बाहर आ चुके यहाँ के एक एहसास नहीं है और हर एक सूबे के और हर एक इलाके को अलहदा से तकसीम कर दिया गया है कि ये जो है हमारा पॉलिटिकल एरिया ये नहीं है, ये उसका पॉलिटिकल एरिया ये हमारा नहीं है और उसके अंदर रहने वाला जो है वो इंसान जो है अच्छा है वो किसी भी तरह की मौत मर रहा है और उस हवाले से किसी को फिक्र नहीं है। हालांकि जब आप प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, चीफ मिनिस्टर बनते हैं, गवर्नर बनते हैं तो आप सबके होते हैं और जब आप सबके होते हैं तो फिर आपके नज़दीकी डिस्क्रिप्शन आप अपनी जो अल्लाह ने आपको एक ताकत दी है फिर उसका इस्तेमाल आम और गरीब और ऐसे इलाकों के लिए होनी चाहिए, ना कि ऐसी चीज़ें आप करें कि जो चीज़ें जो है रिक्वायर्ड नहीं है। जो जहाँ रिक्वायरमेंट नहीं है वहाँ पे आप खुद ही कहते थे कि यहाँ पे मेट्रो नहीं चाहिए, यहाँ पे रोटी चाहिए, तो आप फिर रोटी दे दें, अभी देना। इमरान खान साहब, आपने बड़े बुलंदबांग दावे किए थे, आपने रियासत मदीना बनाने की बात की थी, काश के आप इसे वाकयातन रियासत मदीना बनाते तो आपको एहसास होता आप आज इस्लामाबाद के अंदर बैठे तर्जमानों की मीटिंग ना ले रहे होते, आप काबीना के इजलास ना कर रहे होते बल्कि मिट्टी के अंदर मौजूद होते जहां पर इंसानी जानों का ज़िया हो रहा है, वहां पर आप बिला तफरीक मजहब के फिरके के आप वहां पर लोगों की खिदमत कर रहे होते, आप पूछते कि जो फॉरेन फंडिंग आई वो कहां पर गई, जो सूबाई हुकूमत ने फंड्स दिए वो कहां गए और जो वफाक ने फंड्स दिए वो कहां गए, आपने पंजाब के अंदर और दीगर सूबों के अंदर तो लंगर खाने बना दिए, काश के आप एक आध लंगर खाना थर के अंदर भी बना देते, मिट्टी के अंदर बना देते, बच्चे भूख से ना मरते। और किस कदर बदकिस्मती है कि एक जरई मुल्क के अंदर लोग इस तरह भूख से मरते हों, बच्चे बिलक बिलक कर अपनी जान देते हों, अवाम टैक्स पे करते हुए मर रहे हों और बच्चे भूख से मर रहे हों। क्या ये मदीना की रियासत है? क्या आपने इस रियासत का दावा किया था? क्या यही वो वादे हैं जिनका आपने हमें यकीन दिलाया था? खान साहब, अभी भी वक्त है, अभी भी गौर कर लीजिए, बसूरत दीगर इन नन्हे मुन्नों की मौत जो है वो एक दिन आपके गले ज़रूर पड़ेगी, आज नहीं तो कल आपसे हिसाब ज़रूर लिया जाएगा। और अगर फ़र्ज़ कर लिया कि इस दुनिया के अंदर अदालत नहीं लगती तो अल्टीमेट अदालत में तो जवाब देना ही पड़ेगा। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, अपने मेज़बान राय हसनैन को इजाज़त दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।